हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू होम फूड रेसिपीज़। आज हम बनाएंगे कच्चे पपीता का संबारा, जो नॉर्मली हम दशहरे के दिन फाफड़ा के साथ खाते हैं। दशहरे के दिन फाफड़ा, जलेबी, बेसन की कड़ी और कच्चे पपीता का संबारा खाया जाता है। तो आज हम वही पपीता का संबारा बनाएंगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। सिर्फ 5 मिनट में ये बनके तैयार हो जाता है। और आप इसे फाफड़ा के अलावा बेसन की पापड़ी और गाठिया के साथ भी खा सकते हैं। मैंने फाफड़ा, जलेबी और बेसन की कड़ी की रेसिपी पहले से ही चैनल पर बताई हुई है, और उन सारे वीडियो की लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो चलिए संबारा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन में हम 1 बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। जब तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए तब हम इसमें आधा चम्मच जितने सरसों के दाने ऐड करेंगे। 1/4 टीस्पून जितनी हींग डालेंगे और राई को हम अच्छे से क्रैकल होने देंगे। जब राई अच्छे से फूट जाए उसके बाद हम इसमें 3 हरी मिर्च, जिसे मैंने बीच में से स्लिट कर लिया है, वो ऐड कर देंगे और इसे भी हम थोड़ा भुनने देंगे। जब हरी मिर्च अच्छे से भुन जाए उसके बाद हम इसमें कद्दूकस किया हुआ कच्चा पपीता ऐड कर देंगे। मैंने मीडियम ग्रेटर से इसे ग्रेट कर लिया है। ये टोटल 220 ग्राम जितना ग्रेट किया हुआ पपीता है। इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मैंने कच्चे पपीते के छिलके निकालकर उसे 2 हिस्सों में काटकर अंदर के सारे बीज निकाल लिए थे। उसके बाद उसे ग्रेट करना है। ध्यान रहे उसमें एक भी बीज नहीं रहना चाहिए, अच्छे से सारे बीज निकालने हैं। तो अभी हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे 1/4 टीस्पून जितना। 1.5 चम्मच जितना नमक डालेंगे। 2 चम्मच जितनी चीनी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें तेल ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि फिर संबारा अलग अलग नहीं बनेगा, चिपका हुआ बनेगा। तो इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। संबारा को मैंने अच्छे से मिक्स कर 4 मिनट तक कुक किया है। हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस 3-4 मिनट इनफ है। तो अभी हम इसमें आधा चम्मच जितना काली मिर्च का पाउडर और आधी नींबू का रस निचोड़ लेंगे। कच्चे पपीता का स्वाद एकदम फीका होता है, उसमें अपना खुद का कोई टेस्ट नहीं होता, इसलिए हमें सारे मसाले थोड़े ज़्यादा ही ऐड करने हैं, वरना वो टेस्ट में अच्छा नहीं लगता। तो इसे अब हम सर्व कर लेते हैं। संबारा को हम सर्व कर लेंगे। अगर आपको इसमें लाल मिर्च पाउडर डालना हो तो भी आप डाल सकते हैं। कुछ जगह पे डालते हैं, कुछ जगह पे नहीं डालते, तो ये आपकी अपनी चॉइस है। फ्रेंड्स, हमारा कच्चे पपीता का संबारा बनके तैयार है। इस दशहरे पे आप इस रेसिपी को ज़रूर से बनाएं और फाफड़ा के साथ सर्व करें। और मैंने यहाँ पे मीडियम ग्रेटर से इसे ग्रेट किया है। आप जो एकदम बड़े होल वाली ग्रेटर होती है उससे भी ग्रेट करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको इसे 2 मिनट ज़्यादा कुक करना पड़ेगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए, ताकि आपको मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा यही वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी भी मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय।